बच्चा बीमार है और भीम डॉक्टर बना है और वो जाकर भाई को बच्चे को चेक करने लगता है। उसके बाद उसे एक भुट्टा खिलाता है तो वो गाय ठीक हो जाता है और वहाँ खेल कूदने लगता है। तभी उधर एक खरगोश देख लेता है और वो उसको लालची हो जाता है। वो भुट्टा का तभी वो खरगोश आता है भीम के पास और गिरने का नाटक करता है। उसके बाद वो बेहोश हो जाता है। उसके बाद ऐसे एक भुट्टा खिला देता है, चेक करने लगता है और उसके बाद चेक करने के बाद इसे एक भुट्टा खिला देता है। तभी ये भीम देखता है कि पूरा लाइन लग गया है मेरे पास, तो ये देख के बहुत चौंक जाता है। और भुट्टा खा खा कर जा रहे थे सब लोग, एक भुट्टा खा लेते हैं और वहां से चलने लगते। तभी एक हाथी आता है और आराम से वहां गिर जाता है। इसके आगे देखना चाहते हो तो तिरंगे से प्यार करते हैं, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना और किसी कंट्री से तो कमेंट में जरूर बता देना, इतना तो अपनी कंट्री खातिर कर सकते हैं। तभी ये हाथी फिर में देखता है भीम, उसे भी देखता है तो उसे एक कांटा दिखता है तो वो हाथी को बोलता है निकालने भीम को। तभी भीम उसे सावधानी से निकालने लगता है, सावधानी से निकाल देता है तो हाथी बहुत खुश हो जाता है।